नमस्कार रदे रदे दोस्तों आप सभी का एक बाफिर से बहुत बहुत स्वागत है जी हाँ दोस्तों आज हम फिर उपस्तित है एक महत पून जानकारी के साथ आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि रोज संक बजाने के क्या फायदे हैं घर में आती है सुक्सम्रिध्धी लेकिन भूल कर भी न करे ये कार्य जी हैं दोस्तों आज का टॉपिक बेहद ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो वीडियो को अंतक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक हमाया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब में किया है तो जल् घर्मिक मानेता भी है कि यदि रोज घर में शंक बजाया जाता है तो घर की नकरात्मक्ता उड़्जा दूर होने के साथ साथ ग्री इकलेश से भी मुक्ति मिलती है मातलक्षमी के साथ साथ भगवान विश्णू की कृपास से भी घर में शम्रिध्धी आती है आये जानते ह कि संख बजाते समय कीन बातों का ध्यान रखना चाहिए और संख बजाने का सही समय और सही नियम क्या है दोस्तों ऐसा माना जाता है कि परानिक कथाओं के मुताबिक शंख को 14 रतनों में से एक माना जाता है और संख की उत्पति समूद्र मंथन के दौरान हुई थी ऐसे में स संख को देवी लक्षमी का भाई भी बताया जाता है इसलिए इसका संबंद भगवान विश्नु से भी है धार्मिक कथाओं में यह भी बताया गया है कि संख को भगवान विश्नु के हत्यारों या आभूशनों में से एक माना जाता है भगवान विश्नु के हाथों में एक च ख्यान से आकर्शित होते हैं और घर में शकरात्मक उर्जा का संचार होता रहता है दोस्तों अगर घर में शंक रखते हैं तो दो शंक लेकर आना चाहिए एक संक फूख कर बजाने के लिए और दूशरा अभिशेक या पूजा आदी करने के लिए जिस संक से आप भगवान की पूजा करते हैं उसे भी बजाना नहीं चाहिए क्योंकि ऐसा करने से वह जूटा हो जाता है संक को पूजा घर्म के सफेद कपड़े में लपेट कर रखना चाहिए भगवान विश्नु को संक से जल अरपित करना सूब माले आता है लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि कभी भगवान सिव और शूरे देव को नहीं संक का जल अरपित कभी भूल कर भी ना करें संक फूखने से पहले उसे गंगा जल से धोना चाहिए अगर गंगा जल नहीं है तो समान्य पानी का उपयोग कर सकते हैं पूजा के संक में हमेशा जल रखें इस जल का नित्य पूजन कर के पूरे घर में छिरकाव करना चाहिए इससे घर में शकरात्मक उजा वरती है और सुख समरिधी रहती है अपना संक कभी भी दूसरे को उपयोग में नहीं देना चाहिए सूबा साम संक बजाना चाहिए या शेहत के लिए भी फार्दे मंद होता है तो दोस्तों कैसी लग करती है कि आपके जीवन में हम कैसे खुशियां ला सके तो दोस्तों हसते रहिए मुस्कुराते रहिए रादे रादे दोस्तों